Hello everyone, welcome to my channel. Okay, without goofing around, let's start. Yes, आज का हमारा टॉपिक रहेगा साउंड यू साउंड। यू साउंड को हम अलग अलग वे के साथ बोलना सीखेंगे, पर फोनिक में हमने एक साउंड किया था उसका क्या साउंड किया था? अ। अब वही यू को हम ओ यू अलग अलग तरीके से बोलना सीखेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। यस, आपको यहाँ पे थोड़ा सा इसको जस्ट 1 मिनट। यस, ओके नाउ, ओके नाउ इट्स परफेक्ट। ओके, अब मज़ा आएगा सिखाने का। यस, यू सबसे पहले हम यू का कर लेते हैं। यू का एक अपने माइंड में रखना है, अगर सिंगल यू आता है तो क्या साउंड आएगा हमारा? अ। अ क्या साउंड आएगा? अ। मेरे साथ बोलिए, प्रैक्टिस कीजिए। परफेक्ट। यस, अब हम वर्ड सीखेंगे। एक कॉन्सोनेंट आएगा, वाउल आएगा, एक कॉन्सोनेंट आएगा। ठीक है, क्या है? व्हाट इज दिस? न। एफ का साउंड किया था हमने, प्रैक्टिस कीजिए। यस, अ फन। क यू ट, क्या बनेगा इसका? अब सी यू टी, क अ ट, क्या बना? कर। ऐसे पढ़ेंगे नट, एन यू टी, अ का साउंड आ रहा है, नट। नेक्स्ट इज अ ट्र, ये आर ब्लेंडिंग है। ट्र ट्र, अ यू अ बी एल ई, बल, ट्रबल। क्या बनेगा आर ब्लेंडिंग के साथ? ट्र अ, ट्रबल। क्या बोलेंगे इसको? ट्रबल, ट्रबल। प्रैक्टिस कीजिए। एक्सीलेंट। नेक्स्ट इज अ जी यू एन, गन। क्या बनेगा? गन, राइट। नेक्स्ट है इसका यू एन ई। इसको कैसे साउंड करेंगे हम? ओ से साउंड करेंगे। यू ई साउंड देता है कि कौन सी साउंड देता है? ओ की साउंड देगा ये। क्या बनेगा ये? जे यू एन ई, जो। जैसे ही कॉन्सोनेंट के साथ ये जो लगेगा तो ये उसकी साउंड दे देगा। जैसे जे को हमने क्या पढ़ा था? ज। यू बना इसके साथ, क्या बन गया? जून, जून। बोलिए मेरे साथ, जून। ट्रबल, टी टी यू बी ई, ट्यूब, ट्यूब। नेक्स्ट इज अ यूज, ओ का साउंड आएगा। यू ई का क्या साउंड आएगा? ओ। यूज, ह्यूज, यूज। यू यू यू, बोलो मेरे साथ, यू। ई डब्ल्यू मिलके बनाते हैं यू। लाइक ग्रू, न्यू, प्यू, ड्यू, चू, यू। प्रैक्टिस कीजिए वंस मोर। ग्रेट। एंड दिस इज अ डबल ओ। डबल ओ कौन सा साउंड निकालता है? ओ का साउंड निकालता है, ओ का साउंड निकालता है। बहुत सारे जैसे कि लोग इसमें मिस्टेक करते हैं, यू को ओ बोलते हैं। नो, ये जो यू है हमारा, ये अ साउंड करेगा। ठीक है, ओ, जैसे ओ का साउंड आ रहा है, एक आ रहा है हमारे यहाँ पे कॉन्सोनेंट, टू वाउल्स आ रहे हैं, एक कॉन्सोनेंट आ रहे हैं। मून, रूम, सून, मून। इग्लू, इग्लू नहीं बोलेंगे इसको, इग्लू बोलेंगे। इग्लू, ओ का साउंड। नेक्स्ट है हमारे पास यू ई, यू ई, यू, यू। ये और ये थोड़े से मिलते जुलते हैं, बट आपको थोड़ा ध्यान रखना है। यू, ब्लू, क्लू, स्यू, ग्लू, ड्यू। राइट, एक बार देखिए, प्रैक्टिस करिए मेरे साथ। ठीक है, करते रहिए। वंस मोर, रिवाइज करने लगे हैं अभी हम। यू का साउंड क्या आएगा? अ, अ। यू ई, ओ, ओ, जैसे जून, ट्यूब। ठीक है, यू, ग्रू, ओ, मून, यू ई, यू, ब्लू।
प्रैक्टिस करिए जल्दी से करते रहिए। ओके, नेक्स्ट वीडियो में मैं और साउंड्स लेके आऊँगी। ठीक है, ये साउंड्स करने के बाद फिर हम ग्रामर पोर्शन में आएंगे। ओके, विश यू ऑल द बेस्ट।